एक गांव के पास एक भैंस का बच्चा था जो 5-5 माओं का दूध पीता था। ताकत तो थी ही, लेकिन घमंड भी चढ़ गया। मैं सबसे ताकतवर हूँ। एक दिन उसने शेर के बच्चे को लड़ाई के लिए ललकार दिया। दोनों आमने सामने आए, लेकिन शेर का बच्चा हंसते हुए बोला, ताकत सिर्फ दूध से नहीं, अक्ल से भी आती है। भैंस के बच्चे ने समझा और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। ऐसी और मज़ेदार कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।